Hello students, in this video we are going to cover chapter number 10 of your English course book, that is Tree Huggers. It's a poem basically, and this poem deals with tree conservation. Tree conservation, or it talks about to avoid deforestation. Okay, so this poem basically talks about deforestation and it promotes tree conservation, and the poet of the poem here directly talking to the kids, to the children, to come and participate in helping everyone to hug a tree or to protect a tree, or directly, or we should say to protect the environment. Okay, the poet basically yahan pe environment ke protection ki baat kar rahe hain, because if we are protecting a tree, we are protecting environment. Theek hai, trees are useful to us and trees are important for us for many means, and we are all aware of that. But for every reason we are going on cutting trees for our benefits, our facilities that we want. We want road constructions, we want building to be constructed, we want different facilities to be constructed, like industrialization and all, whatever the reason may be. The fact is that we are going on cutting trees for our other needs. But somewhere we have forgotten the usefulness of trees, importance of trees for the environment. And this poem does that job. This poem basically promotes conservation of tree, and here poet has chosen to talk to the children, to aware the children for the importance of trees. And so we will straight away go to the poem to read it and understand it. This would be a nice poem to read. So this is our poem, Tree Huggers, and it is written by Todd Michael St. Perry. This is the poet of the poem, and the name of the poem is Tree Huggers. ठीक है, मतलब ट्री को हग करने वाले. Now we'll go straight to the lines. Children of the fragile forest gather around, where birds' song seems to be the loudest sound. Here the poet used the word fragile for forest. Here poet wants to say that a forest or the trees are fragile in nature. Fragile का मतलब होता है जो बहुत ही easily टूट जाता है, it can easily be broken. Fragile means that can easily be broken, मतलब जिसको आप बहुत ही easily तोड़ सकते हो. तो पोएट यहाँ पे चिल्ड्रंस को एड्रेस कर रहे हैं, चिल्ड्रंस को डायरेक्टली बोल रहे हैं. जैसे कि मैंने बताया था कि ये पोएम जो है, पोएट यहाँ पे डायरेक्टली चिल्ड्रंस से बात कर रहे हैं, और वो चिल्ड्रन को अवेयर करना चाहते हैं, न्यू जनरेशन को अवेयर करना चाहते हैं, जो अपकमिंग जनरेशन है उसको अवेयर करना चाहते हैं. किस चीज़ के लिए? ट्रीज के इम्पोर्टेंस के लिए, ताकि वो ट्रीज को बचाएं, उसको सेव करें. सो यहाँ पे यही रीज़न है कि पोएट ने डायरेक्टली चिल्ड्रंस को एड्रेस किया है at first hand. ठीक है, and in the first line only he says that the forest are fragiles. यहाँ पे forest का मतलब है group of trees. Obviously forest is comprised of group of trees, of different trees. तो यहाँ पे poet जो है directly trees को address कर रहे हैं, और childrens को बता रहे हैं that जो trees होती हैं वो fragile होती हैं, जो कि बहुत ही easily तोड़ जा सकती हैं. Where bird song seems to be the loudest sound. और ये जो forest का area होता है, यहाँ पे जो
साउंड होता है वहां पे, जो साउंड होता है वो सबसे ज्यादा बर्ड्स का साउंड होता है, और यहाँ पर ऐसा लगता है कि जो बर्ड्स की साउंड है वो सबसे लाउडेस्ट है, उससे ज्यादा तेज कोई आवाज है ही नहीं। ठीक है, तो बर्ड सॉन्ग्स, बर्ड की जो साउंड है, बर्ड की जो चॉपिंग होती है वो सबसे ज्यादा लाउड होती है फॉरेस्ट में। ठीक है, तो हियर ही इज टॉकिंग अबाउट द फॉरेस्ट ग्रुप ऑफ ट्रीज। ओके, इन द नेक्स्ट लाइन, इन नेक्स्ट स्टैंजा बेसिकली वी शुड से दैट अ प्लेस कॉल्ड समर ग्रीन एज यू कुड प्लीज एज प्लेस वर वी ऑल प्राउडली हग द ट्रीज। ये पोएट सेज दिस अ प्लेस, ही इज टॉकिंग अबाउट अ प्लेस दैट इज समर। ठीक है, समर के बारे में पोएट यहां बात कर रहे हैं। स्पेसिफिकली पोएट यहां पे समर के बारे में क्यों बात कर रहे हैं? बिकॉज इट इज, दिस इज द सीजन वेयर वी नीड और वेयर वी अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज, बिकॉज दिस ट्रीज हेल्प अस इन समर बाय प्रोवाइडिंग अ शेड्स। ठीक है, हमें छांव देते हैं ये गर्मी के मौसम में, और यही रीजन है कि पोएट यहां पे समर का ज्यादा जिक्र कर रहे हैं इस लाइन में, और इससे हमें समझ में आता है कि, और बिकॉज इफ वी रिमेंबर समर सीजन वी इजिली कैन अंडरस्टैंड व्हाट द इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज, एंड दिस इज व्हाई द पोएट हैज यूज्ड समर हियर, ओके, एज अ सिंबल, सिंबल की तरह यहां पे पोएट ने यूज किया है। एंड देन ही सेज ग्रीन एज यू कुड प्लीज। ठीक है, इट्स अ समर एंड इट्स ग्रीन, ग्रीन मीन्स ऑब्वियसली इट्स द फुल ऑफ ट्रीज दैट ही सेज, अ प्लेस वेयर वी ऑल प्राउडली हग द ट्रीज। एंड ही सेज कि ये जो प्लेस है यहाँ पे सबको इस तरह से पोएट बुला रहे हैं और बोल रहे हैं कि यहाँ पे आओ और क्या करना है, यहाँ पे आके सबको प्राउडली मतलब गर्व के साथ में ट्री को हग करना है। हग ट्री फॉर द वॉलनट्स एंड स्वीट एप्पल्स फॉर द शेड्स अबव स्मॉल कंट्री चैपल्स। तो पोएट बोल रहे हैं कि एक ट्री को हग करो, क्यों हग करो? बिकॉज द वॉलनट्स दैट दे गिव, वॉलनट मतलब क्या होता है? अखरोट। ठीक है, और स्वीट एप्पल्स, बिकॉज ये जो ट्रीज होती हैं ये हमें वॉलनट्स और स्वीट एप्पल्स प्रोवाइड करती हैं, और ये एक रीजन है जिसके लिए हमें ट्री को हग करना चाहिए। साथ ही साथ ट्रीज जो हैं वो हमें शेड देती हैं, शेड मतलब छांव। ओके, तो शेड हमें परछाई प्रोवाइड करती हैं, स्पेशली इन द कंट्री साइड जहाँ पे ट्रीज कम होती हैं कई बार। ठीक है, चैपल वर्ड जो है यहाँ पे देखा जाए तो रनिंग के लिए यूज किया गया है। चैपल वर्ड का मतलब होता है बेसिकली अब बिल्डिंग वेयर यू प्रे। ठीक है, एक बिल्डिंग है जहाँ पे आप प्रेयर करते हो भगवान के साथ, भगवान को प्रेयर करते हो, अब चर्च हो सकता है, कैन बी अ टेम्पल और एनीथिंग, दैट इज चैपल। बेसिकली क्रिश्चियन चर्च को यूज करते हैं इसको, चैपल। ठीक है, तो चैपल जो है वहाँ पे पेड़ होंगे, वहाँ पे शेड्स होते हैं, आपको छांव मिलता है, तो वो छांव किस कैसे मिलता है? ट्री की वजह से मिलता है। तो यहाँ पे मेन वर्ड जो है इस लाइन में वो है शेड। ठीक है, तो इस शेड के लिए, वॉलनट के लिए और स्वीट एप्पल्स के लिए, इन तीन चीज़ों के लिए हमें ट्रीज को हग करना चाहिए। वी शुड बी ग्रेटफुल टू द टूवर्ड ट्रीज। That is what the poet here wants to say, that we should be grateful towards trees. ठीक है, for giving squirrel and crow a place to live. ठीक है, ये squirrel और crows मतलब जो कौवे होते हैं और squirrels होते हैं, गिलहरी जिसको हम बोलते हैं, ये जो है इनको प्लेस, एक जगह मिलता है रहने के लिए। देखो जनरली ये जो बर्ड्स और ये जो स्क्वायरल होते हैं, क्रोज होते हैं, ये सभी ट्री में ही रहते हैं, अपने घोंसले बनाते हैं जनरली। ठीक है, इसलिए पोएट बोल रहे हैं कि ये जो ट्रीज होती हैं ये जनरली स्क्वायरल और क्रोस को क्या देती हैं, एक जगह देती हैं रहने के लिए, तो इसलिए भी हमें इन ट्रीज को हग करना चाहिए। फॉर द प्राइसलेस गिफ्ट ऑफ ऑक्सीजन दे गिव, और साथ ही साथ हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि जो ट्रीज होती हैं वो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करती हैं, वो हवा में ऑक्सीजन रिलीज करती हैं, और उसी ऑक्सीजन को हम देन करते हैं, ब्रीद करते हैं, और बिकॉज ऑफ दैट ओनली वी आर लिविंग ऑन अर्थ। तो अगर ट्रीज नहीं होंगी तो जो ऑक्सीजन है एनवायरनमेंट में उसका जो बैलेंस है वो बिगड़ जाएगा, और फिर हम यहाँ पे ठीक से नहीं रह पाएंगे। तो ट्रीज के लिए हमें बहुत ग्रेटफुल रहना चाहिए कि वो हमें प्राइसलेस गिफ्ट देती है, जिसकी कीमत का कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। ठीक है, और वो है ऑक्सीजन, जिसकी वजह से हम जिंदा हैं। देन इन द नेक्स्ट स्टैंजा, फॉलो योर फीट अक्रॉस अ वुडलैंड फ्लोर। यहाँ पे वुडलैंड का मतलब है फॉरेस्ट ऑब्वियसली। ठीक है, वुडलैंड मीन्स फॉरेस्ट।
यहाँ पे जंगल होता है। तो पॉइंट आप बोल रहे हैं कि तुम जंगलों की तरफ जाओ, जहां पे ट्रीज हैं वहां पे जाओ। बेसिकली पोएट इज हियर कंपेलिंग अस टू गो टू द फॉरेस्ट एंड सेव दोज ट्रीज दैट आर स्टिल नॉट कट। ठीक है, वो ट्रीज जो अभी भी कटी नहीं हैं, उन ट्रीज को पोएट जाकर बचाने की बोल यहां पे एक गुहार लगा रहे हैं, हमें रिक्वेस्ट कर रहे हैं। दैट इज वॉट ही इज सेइंग, फॉलो योर फीट अक्रॉस अ वुड लैंड फ्लोर बीनीथ द टॉल एंड एंशियंट सिकामोर। ठीक है, साथ ही साथ वो बेसिकली यहां पे सिकामोर वर्ड यहां पे यूज किया गया है। दीज आर द यहां पे कुछ वर्ड्स हैं सिकामोर। इन द नेक्स्ट लाइन यू कैन सी, आप नेक्स्ट लाइन में देख सकते हो यहां पे रेड वुड यूज किया गया है। ठीक है, सिकामोर, रेड वुड, ब्लू पाइन, दिस आर द नेम ऑफ द ट्रीज। ठीक है, ब्लू पाइन, सिकामोर, रेडवुड, ये जो ट्रीज हैं ये इंडिया में नहीं होते ज़्यादा, ये अमेरिका में होते हैं। और बिकॉज द पोएट बिलोंग्स टू अमेरिका यूएस, सो ही हैज यूज्ड दीज ऑल नेम्स है ना फॉर रिप्रेजेंटिंग एनी ट्री। तो बट यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं है कि हम सिर्फ सिकामोर और रेडवुड और ब्लू पाइन को ही बचाएंगे। इसका मतलब बेसिकली ये है कि हम उनको ट्रीज को बचाना है, जो लंबे हैं, जो बड़े हैं, जो जंगलों में उग रहे हैं, उनको जाके हमें प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, तो पोएट बेसिकली हियर इज सेइंग कि फॉलो योर फीट अक्रॉस अ वुडलैंड फ्लोर बीनीथ द टॉल एंड एंशियंट सिकामोर अंडर द रेडवुड एंड अंडर द टॉल ब्लू पाइन कम विथ मी एंड फॉर्म एन एंडलेस लाइन। ठीक है, ये बोल बोलते हैं कि यहाँ पे आओ, सभी कोई जमा हो जाओ, कोई गैदर हो जाओ यहाँ पे। ठीक है, तो गैदर, ही इज एड्रेसिंग ऑल द चिल्ड्रन एंड टू गैदर हियर एट दिस प्लेस वेयर द सिकामोर ट्री, वुड, रेडवुड ट्री, ब्लू पाइन, देयर आर मेनी ट्रीज, बेसिकली ही इज टॉकिंग अबाउट फॉरेस्ट। ठीक है, तो यहाँ पे आके वो आकर एक गैदर होने के लिए बोल रहे हैं और वहां पे बोल रहे हैं कि एक लाइन बनाओ, एक ऐसा लाइन बनाओ जो कभी खत्म ना हो। ठीक है, तो ही इज ट्राइंग टू से दैट वी शुड give an endless effort to help not cutting these trees. ठीक है, then join the boy whose name is simply me. यहां पर यह जो me word है ये बहुत important word है, इसका मतलब है everyone. He is actually addressing to everyone. हर किसी को बात कर रहे हैं यहां पर. me का मतलब है myself. ठीक है, पोएट बोल रहे हैं कि उस बॉय को ज्वाइन करो आगे जिसका नाम सिर्फ क्या है, मी। मतलब पोएट बोल रहे हैं कि हर किसी को अपना इंडिविजुअल एफर्ट देना होगा, हर किसी को इंडिविजुअली सोचना होगा कि उसको ट्री को बचाना है। ऐसा नहीं है कि सामने वाला करेगा तो मैं पीछे पीछे जाऊंगा, नहीं। यहाँ पे पोएट ने ये नहीं बोला है कि आपको किसको फॉलो करना है, किसको ज्वाइन करना है, किसी और को ज्वाइन नहीं करना है, आपको खुद को ज्वाइन करना है, यू हैव टू ज्वाइन योर सेल्फ। तो यहाँ पे इनडायरेक्टली पोएट इज टॉकिंग अबाउट एवरीवन, हर किसी को इंडिविजुअली खड़ा होना पड़ेगा। ठीक है, तो तभी हम जाकर उस जो हमारा इंटेंशन है ट्री को बचाने का, वो हम पूरा कर पाएंगे। तो टेक योर टर्न एंड हग अ माइटी ट्री, और सभी अपने अपनी तरफ से अपना अपना इंडिविजुअल स्टेप लो और एक ट्री को चूज करो और उसे हग करो। देन A wisely cast upon an August breeze, a dream to cross the seven sacred seas. Release it now like a big balloon, a prayer to reach the mountains of the moon. To citizen of earth, alas, we say, go find yourself a tree to hug today. Okay? So you should read these three stanzas together so that you will be understanding the meaning easily. ठीक है, तो ही इज टॉकिंग अबाउट अ विश वी कास्ट अपॉन एन ऑगस्ट ब्रीज। ऑगस्ट ब्रीज मतलब ऑगस्ट का सीजन जो होता है, उसके जो मौसम होता है बहुत अच्छा होता है, और जो वहाँ पे जो हवा चलती है वो बहुत अच्छी होती है, प्लीजेंट होती है। इसलिए पॉइंट यहाँ बोल रहे हैं कि जो हम ऑगस्ट के जो मौसम में जो ब्रीज चलती है उसमें जो हमारा एक विश होता है, ठीक है, जो हम जनरली मांगते हैं अपने मन से, और हमारा जो सपना होता है सेवन सेक्रेट सीज को पार करने का, सेवन सेक्रेट मीन्स हम बोलते हैं सात समुद्र, उसको पार करने का जो हमारा एक ड्रीम होता है, ठीक है, उन सबको रिलीज करो एक बिग बलून की तरह। ठीक है, मतलब अपनी जो पर्सनल विशेस हैं उनको छोड़ो आज, आज के लिए। ठीक है, यहाँ पोएट बेसिकली ये बोल रहे हैं कि अपनी जो पर्सनल विशेस हैं उनको आप छोड़ो आज के दिन। ठीक है, और क्या करो, आप प्रे करो, प्रे करो
to reach the mountain of the moon to citizen of the earth allows we say. ठीक है, तो प्रे करो किसको, ताकि जो आपकी आवाज है वो माउंटेन तक पहुंच जाए, आपकी मून की जो माउंटेन है मून्स तक पहुंच जाए, जो मून के ऊपर जो माउंटेन है उसके ऊपर तक आपकी आवाज पहुंचे और सभी सिटीजन्स को आप एक तरीके से अवेयर करो दैट दैट गो फाइंड योरसेल्फ अ ट्री टू हग अ ट्री. एक्चुअली ही इज सेइंग अबाउट दैट वी शुड अवेयर एवरीवन, वी शुड प्रे टू एवरीवन टू प्रोटेक्ट अ ट्री एंड गो एंड चूज अ ट्री टू हग. ठीक है, सो दैट इज वॉट हियर इन दिस थ्री स्टैंजर्स पोएट इज सेइंग. ओके, नेक्स्ट, एंड इफ अ ग्रोन अप सेज डोंट बी अ फूल, अगर एक ग्रोन अप मतलब एक बड़ा इंसान, एक एल्डर आपके सामने आता है और बोलता है कि ये तुम क्या कर रहे हो, ये क्या बेवकूफी कर रहे हो, तुम एक फूल हो, इज दैट वॉट दे आर टीचिंग यू इन योर स्कूल, अगर यही चीज तुम्हें स्कूल में भी सिखाया जा रहा है, मतलब अगर तुम्हें एल्डर्स भी बोल रहे हैं कि तुम्हें तुम जो कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, तुम एक ट्री को हग क्यों कर रहे हो, और स्कूल में भी तुम्हें गलत सिखाया जा रहा है. ठीक है, जस्ट फाइंड दिस पोएम एंड रीड दिस सिंपल राइम. ठीक है, तो सीधा क्या करो, तुम सीधा जाओ अपने बुक्स में, अपनी इस पोएम को ढूंढो और ढूंढ कर इसके पोएम के राइम्स को पढ़ो. पोएट यहां बोल रहे हैं कि ये जो पोएम है ये स्टूडेंट्स को और चिल्ड्रन को बहुत ज्यादा अवेयर करता है और प्रमोट करता है कि वो ट्रीज को जाकर क्या करें, प्रोटेक्ट करें, ट्रीज को हग करें. सो पोएट बोलते हैं यहाँ पे कि कभी भी अगर कोई ग्रोन अप तुम्हें बोलता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, तुम बेवकूफ़ी कर रहे हो, और अगर तुम्हें स्कूल में भी ये चीज़ सिखाया जाता है कि जो ट्री को हेल्प सेव करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो जाओ और इस पोएम को पढ़ो और इसके राइम्स को पढ़ो. इट्स कूल टू हग अ ट्री फ्रॉम टाइम टू टाइम, इट इज़ वेरी कूल, मतलब इट इज़ वेरी कूल, ये बहुत ही अच्छी बात है कि एक ट्री को हमेशा जाकर हग करना चाहिए, बिकॉज ये ट्री जो है हमें बहुत कुछ देती है, इस ट्री की वजह से ही हम एक तरीके से जिंदा हैं. ठीक है, ये ट्री हमें और हमारे जैसे बहुत सारे जीव जंतु, बहुत सारे लिविंग बींग्स को अगर ये हेल्प करती है. चिल्ड्रन दिस इज हाउ द वर्ल्ड कैन बी मेकिंग अर्थ प्लान ए नॉट प्लान बी. और चिल्ड्रन पोएट बोलते हैं कि चिल्ड्रन इसी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अर्थ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं. ठीक है, हम अर्थ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और दिस इज द ओनली प्लान दैट वी कैन डू, देयर इज नो प्लान बी. ठीक है, अब यहाँ पे कोई प्लान बी नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक ही प्लान है, एंड दिस इज टू, दिस इज हाउ वी कैन प्रोटेक्ट द अर्थ. देन इन द लास्ट स्टैंजा इट इज जस्ट एक्सक्लेमेशंस that we see here, wear change, share change, sink change, bring change, and start by hugging a tree. ठीक है, तो he is basically talking about changes. He says, poet is here saying that we have to bring change and you are the only one who can change, bring the change. So why not start with hugging a tree. तो अगर वो change लाना ही है तो क्यों ना हम एक ट्री को हग करके इस चेंज को की शुरुआत करें. तो ये है इस पोएम का बेसिकली मतलब. नाउ वन मोर थिंग दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर टू अंडरस्टैंड अबाउट दिस पोएम इज दिस पोएम इज रिटन इन कपलेट. ठीक है, कपलेट का मतलब क्या होता है, पेयर ऑफ टू लाइंस, इसी को कपलेट कहा जाता है. जब कभी भी पोएम में दो दो लाइंस के पेयर होते हैं तो उन्हें कपलेट कहा जाता है. एंड इट इज राइमिंग, all the couplets are rhyming. Okay, a a a a a a, this is the rhyme. So in the last, only the last couplet is actually not a couplet. ठीक है, it's just exclamations that at the end poet is giving here. ठीक है, otherwise all the couplets are rhyming a a. So this is how the poem ends, and I hope you all have understood and you all have motivated yourself to save a tree at least. Okay, and it should be your individual effort, and it should and everything starts with you, and that you should remember. And this is how this poem ends. And if any doubt remains, then you have to comment that question in the comment section below. So for now, goodbye.